तो गाइस अगर का बजट 45,000 रुपीज और 45,000 रुपीज में आपको एक बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो कुछ भी इसमें क्या क्या कंपोनेंट चूज कर सकते हैं। फर्स्टली आप हमारे इधर से कोई भी पीसी सेटअप बिल्ड करते हो, आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो और एक 2.0 स्पीकर फ्री मिलेगा। इसमें इंटेल का i5 का 12400F प्रोसेसर है, 6 कोर 12 थ्रेड का, आसूस का H610 मदरबोर्ड आएगा, 1 TB की XPG की NVMe SSD आएगी, 16 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज की XPG की रैम आएगी, कलरफुल का RTX 3050 6 GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड आएगा, एंटी स्पोर्ट्स का 650 वॉट का 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड SMPS आएगा, आइस मास्टर का ग्लेशियर मॉडल वाला 4 RGB फैन वाला कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप आपको जाएगा 44,000 विद GST के साथ। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट सेटअप बाय करना रहेगा तो आज ही डिजिटल लेंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। खुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।